जाता है रे। वो वापस क्यों नहीं आ रहे? कहीं भाग तो नहीं गया वो? मेरे को तो लगता है उसके किडनी में हार्ट अटैक हो गया होगा, गिर गया होगा कहीं। मैं उसको उठा के लेके आता हूँ। तू वापस नहीं आया तो? अरे मैं कैसे भागेगा, काय को भागेगा? बाबू भैया है ना आपके पास, गिरवी। ये क्या मेरे को क्या गले का मंगलसूत्र समझा गिरवी रख के जाता? वो पेशाब के लिए गिरवी रखेगा, तू हार्ट अटैक के लिए गिरवी क्या समझा? ए बाबा ये भाग जाएगा, ये भाग जाएगा। ए, तुम दोनों भी जाओ रहे इसके साथ में? ए बाबा टाइम बहुत खराब आ गया। पहले हार्ट में होता था हार्ट अटैक, अभी किडनी में भी हार्ट अटैक होता है। पहले हार्ट में होता था हार्ट अटैक, अभी किडनी में भी हार्ट अटैक होता है। ये लोग आए क्यों नहीं यार अभी तक? ओ अभी मेरी बारी है, मैं जाके देख। ए चुप, एड़ा समझा है क्या? तू इधर ही बैठ, हम दोनों देख के आते हैं। ए गुंडा